खांसी के लिए जो तो आप यहाँ पे डाइट वगैरह ले रहे हैं वो तो ले ही रहे हैं। अगर खांसी फिर भी नहीं जा रही है तो 1 चम्मच हल्दी का पाउडर जो किचन में है आधे कप गर्म पानी में घोल के गर्म पानी में चाय की तरह पी लो, दिन में 3-4 बार। चाय, हल्दी चाय बोल सकते हैं इसको, 3-4 बार पी लो तो ये जो खांसी है रेकरेंट है ना, तो वो लगेगा 3-4 दिन, हफ्ता भी लग सकता है। कई बार जिद्दी खांसी होती है, चलता रहता है, लेकिन करो यही तो थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, वो ठीक हो जाएगा।